अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कप्तान के घर लाए गए कुर्बानी के जानवर और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि कप्तान किसी मंडी से नहीं बल्कि पूरे साल ये जानवरों को पलवाते हैं और उसी जानवर की कुर्बानी करते हैं। लोगों की एक बड़ी तादाद जानवर देखने के लिए आते हैं। जानवर तो फ़कत एक बहाना है, दर हकीकत सैफ़ी भाई का दीदार और उनके साथ तस्वीरें बनवाना है। सैफ़ी भाई जिस तरह से इंसान से मोहब्बत करते हैं उससे कई ज़्यादा वो कुर्बानी के जानवर से मोहब्बत करते हैं, जिसका मुँह बोलता सबूत आपके सामने है। जानवर रखने के लिए ख़ास इंतज़ाम के साथ साथ गर्मियों से बचाव के लिए उन्होंने जानवरों के लिए पंखा भी लगाया हुआ है। अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि सैफ़ी भाई के जानवरों की कुर्बानी अल्लाह ताला कबूल फरमाए। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।